ত্রিপুরায় কংগ্রেস এবং সিপিআইএম দলের আরাম দরকার, জনসভায় বললেন বিজেপির সর্বভারতীয় সভাপতি জগৎ প্রকাশ নাড্ডা। 2023 সালে ত্রিপুরা বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে গত 5ই জানুয়ারি জনবিশ্বাস রথযাত্রার সূচনা করেছিলেন ভারতবর্ষের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ। আজ তার শেষ দিন। উত্তর ত্রিপুরা জেলা ও দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার জনবিশ্বাস রথযাত্রার রথ আগরতলায় এসে পৌঁছয়। আজ তার সমাপ্তি হল। বিজেপির সর্বভারতীয় সভাপতি জগৎ প্রকাশ নাড্ডা আগরতলা শহরের রাজপথে রোড শো করলেন। পরবর্তী সময়ে আগরতলা উমাকান্ত একাডেমি স্কুল ময়দানে বিজয় সংকল্প সমাবেশ করে ভাষণ রাখলেন বিজেপির সর্বভারতীয় সভাপতি জগৎ প্রকাশ নাড্ডা। উপস্থিত ছিলেন ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক সাহা, ত্রিপুরার প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী তথা রাজ্যসভার সাংসদ বিপ্লব কুমার দেব, উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেবমর্মা, কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী প্রতিমা ভৌমিক, ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য সহ অন্যান্যরা। বক্তব্য রাখতে উঠেই মুখ্যমন্ত্রীর দাবি, খেলা শুরু হয়ে গিয়েছে। আর জেপি নাড্ডার হাত ধরেই নাকি শুরু খেলা। স্বচ্ছতার সাথে আমরা চালাবো, সেই দিশায় আমরাও সেই স্বচ্ছতার সাথে আমরা কাজ করছি। বন্ধুগণ, আপনারা দেখেছেন এর আগে আমাদের যশস্বী গৃহমন্ত্রী, যিনি আমাদের দুই প্রান্তে ত্রিপুরার গিয়েছিলেন, এখান থেকে রথ 5ই তারিখ উনি উদ্বোধন করেছিলেন, সেখানে কি বলেছিলেন, বলেছিলেন আমি তো টেইলার হে, পিকচার তো আমি বাকি হে, আমি তো টেইলার হে, পিকচার তো বাকি হে, और पिक्चर शुरू होने के लिए अभी कौन आया है हमारे सामने, हमारे सामने जेपी नड्डा जी, हमारा सर्वभारतीय सभापति यहाँ पर आए हैं। हम जानते हैं हमारा सरकार, हमारे सरकार सब समय स्वच्छ नीति से चले, एवं जत हमारे प्रकल्पगुलो आछे केंद्र ही होक एवं हमारे त्रिपुरा सरकार ही होक, सब कोटा निये आमरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जन्मदिने 17ই সেপ্টেম্বর आमरा प्रति घरे सुशासन शुरू करेछिलाम एवं शेष करेछि আরেক প্রধানমন্ত্রী অটল বিহারী বাজপেয়ীজির জন্মদিনে 25 তারিখ আমরা সেটাও সুশাসন দিবস। আজকে আপনারা দেখুন এই যে সমাপন আজকে হলো, যে রথযাত্রা, যে বিশ্বাস জনবিশ্বাস রথযাত্রা, সেটাও আমরা সমাপন করছি কার জন্মদিনে, আমাদের স্বামী বিবেকানন্দজির জন্মদিনে। অদ্ভুত এই পার্টি, তার চিন্তা এবং তার ভাবনা মানুষকে নিয়ে চলার, আমার সরকার, এই সরকার মানুষকে নিয়ে চলে, সেই চিন্তা ভাবে আমরা চলি। আমি আমার বক্তব্য আর দীর্ঘায়িত করব না, আমি আমার বক্তব্যের শেষে আমি আমাদের আদরণীয় সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজিকে আহ্বান করব এখানে ওনার বক্তব্য পেশ করার জন্য। বন্দে মাতরম ভারত। এদিনের জনসমাবেশ বক্তব্য রাখতে গিয়ে বিজেপির সর্বভারতীয় সভাপতি জগৎ প্রকাশ নাড্ডা বলেন কংগ্রেস এবং সিপিআইএম এর আরামের দরকার। 2023 সালে ত্রিপুরা বিধানসভা নির্বাচনে ত্রিপুরার মানুষ বিজেপিকেই চাইছে। লেকর কে আগে বড় সকতা হ্যায়। আগর মে স্বাস্থ্য কি বাত করু, মে আ রাহা থা, মুঝে মানিক শাহ জি নে দিখায়া, ও ভিক্টোরিয়া কে জমানে কা হসপিটাল, ইয়ে সামনে উসকি বিল্ডিং হ্যায়, আপ দেখ রহে হ্যায়, ইয়ে সারি বিল্ডিং হ্যায় পিছলে 5-6 সালো মে খড়ি হুই হ্যায়। सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक, नए नए मेडिकल कॉलेजेस के लिए बिल्डिंग, ये सब देने का काम किया है तो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से हुआ है, ये भी हमको याद रखना चाहिए। और अगर मैं स्किल इंडिया की बात करूं तो मुझे खुशी है कि आज भारत का लगभग 1.5 करोड़ युवा अब स्किल्ड लेबर हो गया है और स्किल दृष्टि से वो आगे बढ़ रहा है, ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। और अगर मैं त्रिपुरा की बात करूं तो एक समय में त्रिपुरा अभावग्रस्त था, एक समय में त्रिपुरा अभाव से हर चीज से वंचित था, आज हम कह सकते हैं कि त्रिपुरा समृद्ध त्रिपुरा की ओर आगे बढ़ चला है और उसको बढ़ाने का काम चल रहा है। एक त्रिपुरा, श्रेष्ठ त्रिपुरा, उन्नत त्रिपुरा, सुशासित त्रिपुरा, ये लक्ष्य लेकर के हम चले हैं और डबल इंजन की सरकार में यह काम बहुत अच्छे से हो रहा है। आज जिस जनविश्वास यात्रा में आप यहां समापन में आए, 5 तारीख को भारत के गृह मंत्री ने इसकी शुरुआत की थी और मुझे खुशी है कि 200 से ज्यादा जनसभाएं हुई हैं, 8 जिलों में 60 विधानसभाओं से होती हुई 100 पदयात्राएं करती हुई 50 रोड शो करती हुई आज ये बड़ा समागम हमारे सामने दिखता है और जनता का विश्वास लेकर के आया है। मित्रों, मैं आपकी तालियों की आवाज से पहचान लेता हूं कि आपने तय कर लिया है एक बार भाजपा
बार बार भाजपा, यह आपने तय कर लिया है और इसलिए आप उस ओर अपने आप को अग्रसर करने में पूरी ताकत लगा रहे हैं। मित्रों, मैं यहां एक बात और बताना चाहता हूं। आज हम आपको जानकर खुशी होगी, यह कोरोना का संकट आया, यह यूक्रेन का युद्ध आया, यह पावर सप्लाई की चेन व्याधित हुई, बाधा पहुंची इसमें, इसके बावजूद भी मोदी जी के नेतृत्व में भारत की अर्थव्यवस्था मुसीबत में भी तीव्र गति से आगे बढ़ती चली गई है। और आपको जानकर खुशी होगी कि जिन अंग्रेजों ने, ब्रिटानिया ने भारत को 200 নাড্ডা সাহেবের বক্তব্য এবং তার আত্মবিশ্বাসে অনেকে বলতে শুরু করেছেন রতনলাল নাথ ঠিকই বলেছিলেন। এবার বিজেপি 60-তে 60 পেলেও অবাক হবার কিছুই নেই। লঙ্কা মুরা উস গাঁও মে মে জানে ওয়ালা হুঁ, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা কে ঘর মে ব্যাঠ করকে ওয়াহাঁ জলপান করুঙ্গা, উনসে মিলুঙ্গা, উনকো জাননে কি কোশিশ করুঙ্গা। কবি সোচা থা কি বর্ডার কে জিলে মে ইয়ে হোগা, কবি সোচা থা কি উনকি তসবীর বদলেগি। आज मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं 1993 में एमएलए बन गया था। 1993 में मेरा बीडीओ ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर मेरे पास आया करता था और कहता था, नड्डा जी आपको एक खुशखबरी देनी है। मैं बोलता था, क्या है खुशखबरी? बोला, दो पंचायतों में आपको एक इंदिरा आवास योजना का घर मिला है, बताइए इसको मैं किसको दूं। तो मैं कहता था, यार मेरे यहां एक अनार 100 बीमार, तू ही रख ले इसको, जिसको देना तू दे दे, हमको नहीं जरूरत। आज मोदी जी के नेतृत्व में 3,60,00,000 प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान बन करके तैयार हो गए। मैं जब पहली बार एमएलए बना था तो मेरे यहां 95% गांव बगैर सड़क के थे, 95%। और जब मैं बोलता था तो मेरा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बोलता था, सर आपको 50,00,000 रुपए आए हैं, 100 सड़कें हैं आपकी, कहां कहां डालूं? मैंने कहा, जहां मर्जी वहां डाल दे, बढ़ना कुछ नहीं है, ये तो ऊंट के मुंह में जीरा है। नीतियों का अंतर देखो, नीतियों का अंतर देखो। अटल जी भारत के प्रधानमंत्री बने, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना आई, एक एक सड़क पर 4-4 करोड़, 5-5 करोड़ पैसे आए और 5 साल के अंदर 85% मेरी कंस्टिट्यूएंसी का सारी सड़कें ऑल वेदर रोड से बनकर के तैयार हो गई। ये नेतृत्व होता है। फिर 10 साल यूपीए की सरकार आई, फिर काम ठप, वही का वही, वही कमीशन, वही टोलाबाजी, वही समस्या, ये सब खड़ी हो गई। फिर से 2014 में मोदी जी के नेतृत्व में सरकार आई, आज लाखों गांवों को प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से जोड़ा जा रहा है। और मुझे खुशी है कि त्रिपुरा में भी 4,700 किलोमीटर प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना में गांवों को जोड़ा जा रहा है, यह परिवर्तन आया है। उसी तरीके से स्कॉलरशिप हमारी डबल हो गई। एमएसपी के प्रोडक्ट्स यहां त्रिपुरा में, जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट सिर्फ ट्राइबल भाइयों के लिए 8-10%। এই নেতারা 2018-তেও এসেছিল, গত 5 বছরের অভিজ্ঞতা সবারই আছে, এরা আবার আসছে, সুতরাং মানুষ নিজের অভিজ্ঞতা নিরিখে ভোট দেবে বলে ধারণা রাজনৈতিক বিশ্লেষকদের। ব্যুরো রিপোর্ট, ইন্ডিপেন্ডেন্ট।